एक मरतबा हुजूर को मारने के लिए आगे बढ़े, हजरत अबू बकर दरमियान में आ गए। अतक़्तुलून रजुलन अन यक़ूल रब्बी अल्लाह। ये वही बात है कि जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में मोमिन आले फिरौन ने कही थी, क्या तुम एक शख्स को कत्ल करने के दर पे हो, हालांकि उसका जुर्म इसके सिवा कुछ नहीं कि वो कहता है मेरा रब अल्लाह है। तो वो जब हजरत अबू बकर दरमियान में आ गए तो हुजूर को तो छोड़ दिया लोगों ने, फिर हजरत अबू बकर को इतना मारा है कि ये समझकर छोड़ा है कि ये हलाक हो चुके हैं। बाद में उनके कबीले के लोग आए, उठाकर ले गए, कुतीमारदारी की, होश में आए तो सबसे पहले ये पूछा कि हुजूर का क्या हाल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अपनी कोई फिक्र नहीं थी अबू बकर को, फिक्र उस हालत में भी थी तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम